नर्मदा नदी ने किनारे वैदिक होली प्रगटवाई। देशी गायडा गोबर शाणा द्वारा इको फ्रेंडली होली प्रगटावी पर्यावरण ने बचावानो मैसेज अपायो। डेडियापाड़ा पंथक में घुसाई बनेला आदिवासी पारंपरिक वस्त्रों ने वाजिंत्रों साथ आदिवासियों अनोखी होली नृत्य कर्यो। नर्मदा जिला में गायना छाण उपयोग कर वैदिक होली प्रगटवाई थी, जेमा देशी गायना गोबर छाणा द्वारा इको फ्रेंडली होली प्रगटावी पर्यावरण मैसेज आप्यो हतो। तो बीजी तरफ डेडियापाड़ा पंथक में घुसाई बनेला आदिवासीए पारंपरिक वस्त्रों ने वाजिंत्रों साथ आदिवासियों अनोखू होली नृत्य कर्यु हतु। होली आदिवासीनो मुख्य त्यौहार गणाय छे। खास करीने नर्मदा जिल्लामां आदिवासीनी बहु मोटी संख्या रहेली छे, त्यारे होली पूर्वे आदिवासीना पोताना जिल्ला के प्रांतमांथी मजूरियेथी मादरे वतन मोटी संख्यामां खास होली मनावा माटे पाछा फरे छे, जेमां डेडियापाड़ा तालुकाना नानी सिंगलोटी टिंबापाड़ा अने डेडियापाड़ा विस्तारमां आदिवासी संस्कृति प्रमाणे होळीना दिवसे गोसाई बनवानी अनोखी परंपराने जीवंत राखी डेडियापाड़ा पंथकमां गोसाई बनेला आदिवासीए पारंपरिक वस्त्रों ने वाजिंत्र साथे आदिवासीनुं अनोखुं होळी नृत्य कर्यो हतो, जे लोक आकर्षणनुं केन्द्र बन्युं हतुं। राजपीपळा खाते आदित्यवनमां पण वैदिक होळी प्रगटावाई हती, जेमां पर्यावरण बचाववाना अनोखा संदेश साथे आदित्य बंगलोजना रहेवासीओ द्वारा आदित्यवन गांधी चौकमां सतत चौथा वर्षे वैदिक होळीनुं आयोजन करवामां आव्युं हतुं, जेमां लाकडानो उपयोग सदंतर बंध करी तेने बदले देशी गायना गोबर छाणा प्रगटावीने ईको फ्रेंडली होळी प्रगटावामां आवी हती। જ્યારે ચંદ્રમૌલી સ્વામીજીની પ્રેરણાથી તિલકવાડા ખાતે નર્મદા મંદિરના પ્રાંગણમાં વૈદિક હોળીનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું, જેમાં પણ ગાયના છાણ તેમજ હવન સામગ્રીનો ઉપયોગ કરવામાં આવ્યો હતો, જેનાથી વાતાવરણ શુદ્ધ થાય તેમજ વૃક્ષોનો બચાવ થાય। આ પ્રસંગે હોળીમાં હોલિકા માતાજીને શણગારથી સજાવી ભક્તિભાવપૂર્વક પૂજન કરવામાં આવ્યું હતું। પર્યાવરણના જતન કરવાના સંદેશ સાથે તિલકવાડા ગામના સૌ નગરજનોએ આ હોળી પર્વ મનાવ્યું હતું। रिपोर्टिंग न्यूज दीपक जगताप, स्पीड न्यूज 17, राजपीपळा।